अबे इन लोगों को तो पोलियो हो गया है। पोलियो हो गया भाई कुत्तों को तो। अबे इस एरिया को अच्छा बना देना चाहिए। कॉलेज वाले भी कम चल फिर इधर के कैंटीन में क्या मिलता है देखते हैं थोड़ा। वो चाचा तो आगे आने जाने नहीं देगा, तो बंद कर दिया देख पहले ही। अपने को इधर ही कहीं छांव में लगाते हैं। कार लेके आते तो भी जाने नहीं देता भाई, वो स्टाफ वगैरह होगा तो जाने दिया उसको। जगह मिल गई, जगह मिल गई, जगह मिल गई। ये देख लाइन से ना। अभी कौन सा एग्जॉस्ट लगा है, एससी प्रोजेक्ट। अबे एससी प्रोजेक्ट नहीं लगा है। अबे देख कस्टम टिल्ट आईडी है इसमें, इंडिकेटर ऊपर का मुड़ गया है, इसका एग्जॉस्ट ही नहीं दिख रहा, अंडर बेली करा दिया है। तो हेलो गाइस, वेलकम बैक अगेन टू न्यू व्लॉग। तो अभी हम लोग, मैं जस्ट जॉब से आया हूँ, थोड़ा टाइम हो गया, मतलब 10-20 मिनट हो गया। बाहर हम लोग खा रहे थे कुछ। तो अभी मेरा एक फ्रेंड आया है, नीचे खड़ा है और उसको भी मेरे जैसा हेलमेट चाहिए। तो जा रहे हैं अभी उसके साथ हेलमेट लेने, नीचे ही खड़ा है। अपना तो हेलमेट ऑन सेट है और मैंने आज एक माइक मंगा लिया है, तो यानी कि अपना मोटो व्लॉग ओपी आने वाला है। माउनो कंपनी का, अच्छे कंपनी का माइक मंगाया हूँ, एकदम ताबड़तोड़। तो चलो चलते हैं नीचे। ओहो मेरा चार्जर गिर गया। और नीचे उसकी गाड़ी का एग्जॉस्ट दिखाता हूँ भाई, एक नंबर है। हाँ तो गाइस ये देखो, ये है ऋतिक का बाइक अपना और इसका साइलेंसर बस देख लो। बस ये अभी मिनिमल रैव पे है ना, नॉर्मल 1200 आरपीएम। यही अगर थोड़ा सा इसको रैव करे ना भाई मेरा सोसाइटी हिल जाएगा अभी। इसका ये स्पेशल है, स्पेशल एग्जॉस्ट ऑर्डर पे बनता है ना। तो गैस क्या हुआ कि अभी चुनाव वगैरह आ रहे हैं ना, तो यहाँ पे कुछ रूल वगैरह लग गया है, जिसकी वजह से सड़क पे जो वो टायर वाला जो था ना, मेरे पुराने वीडियोस में देखे होंगे, वो नाकाबंदी जो है ना, पुलिस लोग पकड़ने के लिए किए हैं। जो भी हेलमेट के बिना रहेगा, चाहे उसके पास गाड़ी का पेपर्स वगैरह नहीं रहेगा ना, तो उसको धरेंगे पुलिस वाले, ताबड़तोड़ फाइन लेंगे, क्योंकि उनके जेब में जाएगा। तो हम लोग धीरे धीरे जा रहे थे, क्योंकि उसका एग्जॉस्ट ऐसा था कि हिल जाते आजू बाजू। भाई कार के बाजू से हम लोग गए तो सायरन बज गया कार का। बढ़िया यार, सोचेंगे हम भी। तो देखो अभी पीछे देखो, बेड देखो कैसे पड़ा हुआ है। पता है क्यों पड़ा है? क्योंकि अभी मैं माइक का सेटअप करने वाला हूँ तभी, क्योंकि संडे को एकदम मस्त वाला व्लॉग आने वाला है। अच्छा खासा लाइनअप बना रहा हूँ मैं अभी भिलाई से। तो जिसको ज्वाइन करना होगा वो करेगा, जिसको नहीं करना होगा ना करे, कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी आज सुबह मेरा ये आ गया है, माउनो का 1 नंबर माइक है। तो इसको अभी मैं अपने हाँ इसमें सेटअप करूँगा माइक में, कि जिस तरफ से सबसे बेस्ट क्वालिटी का साउंड आएगा उस तरफ लगाएंगे। तो चलो गाइस, मैं इसको सेटअप वगैरह करता हूँ, तब तक आप लोग वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब कर देना। और अभी नेक्स्ट संडे को काफ़ी ज़बरदस्त व्लॉग आने वाला है, तो इसलिए ये व्लॉग थोड़ा छोटा होगा, तो काम चला लेना। संडे को अच्छा व्लॉग भी तो आने वाला है, उसके लिए प्लानिंग वगैरह करना है, काम वगैरह भी करना है। तो इस व्लॉग को एंड कर दे, तब तक के लिए बाय बाय, और संडे के लिए रेडी रहो।